वाओ, आज ये सुग्गू और फुग्गू कहाँ जा रहे हैं भैया? ये देखो, ये तो अपने बलवान ट्रैक्टर में बैठ के कहाँ जा रहे हैं। और ये देखो, अपने डम्फर में जा रहे हैं भैया। डम्फर किस में जा रहे हैं? ये डम्फर से कहीं जा रहे हैं दोनों। और ये कहाँ जा रहे हैं भैया? लग रहा है मिट्टियाँ ढोने जा रहे हैं। क्यों लग रहा है? क्योंकि आगे देखो, एक क्या है बढ़िया, बहुत बड़ी जेसीबी। क्या है? बहुत बड़ी जेसीबी है। चलो हम बिना देरी की इनको सबको लेके क्या करते हैं, चलते हैं। तो आप पहले हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। करो करो करो। आपको बच्चों बहुत मजा आने वाला। ये देखो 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 देखो, ये तो बड़ा क्यूट लग रही हो। देखो बहुत क्यूट लागत। वाह, ये क्या भैया? ये तो आधे में लीली लगाया हुआ है और ये पूरे में लीली लगाया हुआ। ये आधे में लगाया, आधे में नहीं लगाया, है ना? तो चलो चलो हम इनके, चलो हम इसमें क्या लोडिंग करते हैं। बालू ढोने जा रहे हैं भैया। क्या ढोने जा रहे हैं? बालू भरने जा रहे हैं। चलो हम ये जेसीबी को पहले लेके चलते हैं। चलो भैया। बहुत बढ़िया, ये हमारी जेसीबी आ चुकी है। चलो ये आ चुकी हैं। अब चलते हैं भैया। कहाँ? अब चलो हम क्या लाते हैं भैया? डम्फर लाते हैं। ये देखो हमारी डम्फर। चलो भैया तुम चलो। अब चलो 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 चलो, आराम से चलो, बिल्कुल आराम से चलो। कोई जल्दीबाजी नहीं, कोई जल्दी नहीं। यहाँ पास से मोड़ लो, आराम से साइड लगा लो। अब चलते हैं हम बलवान ट्रैक्टर को लाने। ये देखो हमारा बलवान ट्रैक्टर यहाँ पास है। चलो चलो हम ये बलवान ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। बस आप रुक जाओ, आप रुक जाओ भैया। अब इनको हम क्या करें भैया? आप उतर जाओ। अब यहीं पास आप आके बैठ जाओ। इस साइड बैठ जाओ। बहुत बढ़िया, तुम भी इस साइड आके बैठ जाओ। ओ, ये क्यों गिर रहे हैं भैया? ये तो गिर रहे हैं। क्या कर रहे हैं भैया? गिर रहे हैं। आप बैठ जाओ, आपको स्टैंड होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखो, ये तो बैठ गए, तुम भी क्यों नहीं बैठ रहे भैया? अब आपकी दोनों कैप कहाँ गिरी हुई है? यहाँ पास। तो हम आपकी दोनों कैप लगा देते हैं। ये को हम यूं लगा दिए। अरे ये बैठ क्यों नहीं रहे भैया? आज ये गुस्से में लग रहे हैं, लग रहा है। चलो तुम भी बैठ जाओ। बहुत बढ़िया, ये देखो बैठ गए। बैठ गए ना? बहुत क्यूट लगते हैं, बैठते हैं। अच्छे बच्चे इस तरह नहीं करते, गिरते नहीं हैं, लौटते नहीं हैं। अब हम क्या करें, इस जेसीबी की मदद से इस डम्फर को लोडिंग कर देते हैं। चलो भैया, जेसीबी आप अंदर लेके चलो थोड़ा सा। चलो। वाह, ये देखो हमारी जेसीबी यहाँ पास आ चुकी है। और डम्फर को हम बैक कर लेते हैं भैया, मोड़ लेते हैं। ये लो, हम डम्फर को मोड़ लिए और यहाँ पास लगा दिए। थोड़ा सा और चढ़ा दो भैया, कह रहे हैं थोड़ा सा और चढ़ा दो। वाह, ये हमारी यहाँ पास आके स्टैंड हो चुकी हैं। अब हम किससे भरेंगे भैया? ये हमारा चोंगा। चलो लो। वाह, ये देखो भैया हमारे चोंगा से भर लिए। अब इसको हम कैसे करेंगे भैया? इस तरह उठा के और यहाँ पास आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ये देखो, बहुत क्यूट, बहुत अच्छे भैया। चलो हम दोबारा भरते हैं। ये देखो हमारी जेसीबी यूं खुदी और यूं उठा ली भैया, और इस तरह ला के इस तरह डाल दी। मिट्टी इसमें डाल देती भैया। ये देखो, वाह बहुत अच्छे। अब इसको हम दोबारा इस तरह मिट्टियाँ, क्या भैया, बालू है, बालू डाल रहा है। और इस तरह मोड़ के भैया, और इस तरह आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। यूं डाल दिए। इसी तरह डालते रहो, और डाल देते हैं भैया। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। वाह, ये तो भर गए भैया। अब आप थोड़ा सा आप आगे बढ़ा दो। वाह, ये लोडिंग हो चुका है। अब कौन आएंगे भैया? ट्रैक्टर आएगा।
मोड़ लो, दार पार से मोड़ते हो तुम तो, बहुत क्यूट। ये देखो हमारा ट्रैक्टर आके लोडिंग पे स्टैंड हो चुका है। कह रहे हैं हमारे में भी लोडिंग कर दो। चलो भैया अब इसमें भी हम बिना देरी क्या कर देते हैं, लोडिंग कर देते हैं भैया, बालू डाल देते हैं। वाह ये देखो इसी तरह हम इसमें बालू डाल देते हैं। वाह भैया ये तो बहुत क्यूट। ये इसमें थोड़ा सा बालू और डाल दो यहाँ पास से, ये एक चोंगा मात्र डाल दो भैया, एक चोंगा और डाल दो। ओ अभी काम है भैया, थोड़ा सा और डालो। वाह ये देखो भैया हमारी जेसीबी ने मिट्टियाँ भर चुकी है। अब जेसीबी को हम क्या करेंगे भैया, इस तरह फोल्ड कर देंगे भैया, मोड़ देंगे। ये देखो अब हमारी जेसीबी यहाँ पास देखो खड़ी हो चुकी है। और हम इसको भी लेके थोड़ा सा आगे बढ़ा दें भैया। अभी डम्फर यहीं पास खड़ी हुई है। चलो अब इनको हम लेके चलते हैं, आ जाओ चलते हैं भैया। बहुत बढ़िया, अब हम ट्रैक्टर को ले चलते हैं भैया। और यहाँ सुग्गू और फुग्गू बैठे हुए हैं। कौन बैठे हुए हैं, सुग्गू और फुग्गू बैठे हुए हैं, देख रहे हैं कि हमारी बालू लोडिंग हो रही है भैया। तो यहाँ पास देखो जेसीबी स्टैंड हो चुकी है। तो आपको यह वीडियो पसंद आया भैया, तो हम जब तक ट्रैक्टर लेके जा रहे हैं हमारे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हम मिलते हैं इसी तरह अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।